चालाण होउथिबा कप सिरप धरिला पुलिस सुवर्णपुर जिला वीर महाराजपुर थाना अंतर्गत जटेसिंघा हरिहर जोर सेतु निकटे पुलिस चढ़ाऊ करी व्यापक परिमाणर कप सिरप जबत करी मामला रे पुलिस 3 जन को अटक रखिथिबा बेले 2 गाड़ी जबत होईची। एक परिबा बोझी पिकअप और कार को अटकाई जांच बेले विपुल परिमाणर कप सिरप मिलिथिला। उभय गाड़ी सुबालिया पटु वीर महाराजपुर जाउथिले। जांच बेले प्राय 1500 बोतल कप सिरप जबत होईची। एक्जिक्यूटिव मजिस्ट्रेट को उपस्थित रे चढ़ाऊ होइतिला। घटना रे संपृक्त 3 जन को अटक रखी पुलिस पचरा उचरा जारी रखिछि। एही कप सिरप कटक जिलार जगतपुर अंचल आसुथिबा पुलिस तदंतर जानिबा को पाइछि। ए संपर्क रे अधिक सूचना देबा पई सत्यव्रत प्रधान सोनपुर प्रतिनिधि जोड़ी होचंती फोन लाइन रे। सत्यव्रत, कप सिरप जाउथिला कटक जगतपुर ये कथा जहाँ स्पष्ट करिसेंती एवं केते कप सिरप जबत करा जायछि आ वर्तमान समय कौन अपडेट सूचना आछि? देखो समय जेहेतु गत रात्रि विलंबित रात्रि घटना घटी घटनाटी यही अंचल को आसूला कप सिरप सब कटक अंचल अंचल को आसूला एवं एठारे अधिक रेट रे बिक्री होता जहाँ विभिन्न समय देखा मिलता है। तो निश्चित भाव में पुलिस हाबुड़ पड़े कौन विश्वस्त सूत्र खबर पाई पुलिस चढ़ाऊ करता से अभिनव उपाय सब कप सिरप आणुले गोटे परिवा बोझे ट्रक पिकअप भितर कप सिरप किसी पैकेट को से भितर लदी पछर जो कार टी एस्कॉर्ट होता से कार में कप सिरप थिला। तो निश्चित भाव में पुलिस उभय गाड़ी को अटक रखिक पचरा उचरा जांच कला बेले कप सिरप बाहर गोटे गाड़ी 900 बोतल कप सिरप बाहर जो परिवा बोझे पिकअप रु एवं कार रु 600 बोतल कप सिरप बाहर कार एवं कप सिरप को जबत कर पुलिस आ किसी समय पर सामाजिक सम्मेलन सूचना देवे एडिशनल एसपी। तो निश्चित भाव में जो रैकेट चलती कप सिरप माफिया माने सावधान होगा कथा कारण पुलिस सब जगी बसी जो बेआईन कप सिरप बेआईन गंजेई चालान जबत होईची एवं पाखापाखी 1500 बोतल कप सिरप जबत करा जायछि। एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को उपस्थित ही चढ़ाऊ होइतला परिबा बोझी पिकअप को जबत करिबा बेले कप सिरप जबत होइतला। बहुत बहुत धन्यवाद सोनपुर प्रतिनिधि आम सहित जोड़ी होते एवं अधिक सूचना देते सत्यव्रत प्रधान। जदि आपंक आम भिडी भल लगा तेब आम चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने को जमा भी भूलु नहीं।